यार, क्या तुम्हारे दोस्त के जम्हाई लेने से तुम्हें भी जम्हाई आई? ये कोई इत्तेफाक नहीं है। जब हम थके होते हैं तो जम्हाई लेते हैं, लेकिन जब कोई और जम्हाई लेता है तो हम क्यों जम्हाई लेते हैं? ये सब एम्पैथी का कमाल है। साइंटिस्ट का मानना है कि ये हमारे दिमाग का ये कहने का तरीका है कि भाई, मैं समझ रहा हूं। इसे एक फ्रेंडली स्लीपी हाई फाइव समझो। तो अगली बार जब तुम जम्हाई लो तो समझ लेना तुम प्यार फैला रहे हो, और शायद कुछ जम्हाइयां भी। जम्हाई लेते रहो और कनेक्ट होते रहो।